अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करने असा सारे वालों सो मैं शकील चौधरी सा तकरीर हमारा यूट्यूब चैनल शकील कश्मीरी जनाब वाला तकने सो सा चौक शीदान अंदर जनाब मौजूद है। इस वेले बारिश जनाब काफ़ी हुई है तो मौसम काफ़ी खूबसूरत है जनाब। आज मैं आज विजिट करा चौक शीदान जनाब बारिश का मंजर दसा तो उम्मीद करना कहता हूँ कि आज ये वीडियो पसंद अच्छी। अगर वीडियो सही चंगी लगे इसकी लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करो। तो अच्छो जुड़े हैं तो वीडियो स्टार्ट करने हैं। माशाल्लाह चेक करो हाँ जी कितनी खूबसूरत तरीके से जनाब बारिश लगी है। तो काफ़ी जनाब पानी शानी रोडों में इस वेले जा रहा है। चेक करो जनाब यह छोटा जवान तो कोई जनाब निकी छतरी के जनाब खलते हैं रोड पर जनाब बारिश छुट्टी है काफ़ी। हाँ जी बारिश लगी है मौसम सही हो गया गर्मी ख़त्म माशाल्लाह निकालना जी गर्मी ख़त्म हो गया। चेक करो पानी के साथ जनाब बाल्टी भरनी है पानी है ना क्या पानी है जंप मार एक बार आजा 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 ये तो कोई जनाब ओए होए होए जनाब आज बादशाह जो इंजॉयमेंट कर रहे हैं जनाब। देखो किस तरह जनाब बारिश लगी है जनाब को कम से कम 12 घंटे हो गए बारिश लगी हो। जनाब इस वेले बारिश लगी हुई है काफ़ी शहर ने अंदर रश है। इस वेले चौक शहीदाने कोल अस मौजूद हाँ। इस वेले जनाब नफीस ने गलबन कोल तो काफ़ी तकड़े उस जनाब रश पे हुआ एम्बुलेंस भी इकाई दी है पिछा जनाब। अगर रश काफ़ी है क्योंकि बंदे जरा गलत पार्किंग केवल करने जनाब इसकी वजह तो काफ़ी जनाब रश पे जाना है। तो कहो जनाब कि कितना रश है मीरपुर शहर ने अंदर इस वेले क्या एम्बुलेंस आई रही है जनाब पिछा उन्हें अस इस वेले नफीस ने कोल पहुंचा है जनाब। जनाब नफीस है जनाब अंदर जनाब मौजूद है जनाब। तो बारिश काफ़ी तेज़ है जनाब लगी हुई रक्शे तो कोई जनाब के साथ जाए थे। जनाब सामने शारे के बल्ले नज़र आवने हो थोड़े जनाब है तको जनाब जब बारिश होनी है तो शारे बल्लन लेते हैं। हूँ जनाबे वाला असा खाटी ने बाहर इस वेले मौजूद हाँ। असा खाटी ने कोल गलबन पहुँच गए हाँ। तो तको कि कितनी बारिश लगी है जनाब। ट्रैफिक काफ़ी जनाब तेज़ी ने चली रही है क्योंकि पिछले दिन गर्मी काफ़ी सी तो गर्मी जनाब ट्रैफिक उस तरह नहीं होनी तो बारिशें जनाब आवाम निकली से बाहर। तो सामने जनाब से बाटा बोर्ड नज़र आना उसके बोर्ड जनाब राती तटा है कम अज़ कम 12 घंटे हो गए बारिश लगे हो। ये जनाब शीशे भी गलबन आई थिंक सो भन्ने वो सामने तो शीशे भजे नज़र आई थे। तो बोर्ड काफ़ी नुकसानदेह ने मैं समझना कि मीरपुर के अंदर जितने भी बोर्ड लगे जिस ये बोर्ड तो तूफान इतना बेताशा पैना जनाब। तो ये बोर्ड जो ना काफ़ी खतरनाक है जनाब। ये चीज़ों का कुछ नहीं होना लेकिन इंसान की जिंदगी जी बड़ी कीमती है तो लिहाजा इन्हों को गौर की जाए। जनाब तक हाँ बादशाह जनाब एक नज़ारा जनाब खाड़ी ने बाद जनाब अस मौजूद हाँ। तो काफ़ी जनाब तेज़ी ना बारिश लगी हुई है तो माशाल्लाह काफ़ी खूबसूरत मौसम है जी। तो कोई जनाब के किस तरह जनाब इतना बारिश लगी है तो इतना मच्छियाँ वगैरह लगी होनी हूँ मच्छियाँ वगैरह जनाब कुछ दाड़े थोड़ी वो भी लगी जा सन जनाब। है जनाब एक जामड़ू बेचने लाया भाई। हाँ जी लाला क्या हाल है सर ठीक है। बारिश काफ़ी तेज़ हो रही है माशाल्लाह। जामड़ू चेक करो जी के कितने माशाल्लाह बड़े बड़े जामड़ू जनाब इधर और लाला सर ठीक है जनाब। तको काफ़ी पानी शानी जनाब खलते आ तो जनाब है सारे चाचू खलते जनाब। चाचू सलाम अलैकुम क्या हाल है जनाब ठीक हो जनाब। तको के कितनी बारिश लगी है अंकल हो जनाब फिर भी तको ड्यूटी अपनी अंजाम दे रहे जनाब। काफ़ी मेरे पर तेज़ी ने इस वेला बारिश लगी हुई है पानी चेक करने हो सो कितना खलते चाचू और कैसे से था माशाल्लाह ड्यूटी दे रहे हो माशाल्लाह जबरदस्त जबरदस्त बिल्कुल जनाब। जनाब माशाल्लाह ट्रैफिक ने जवान जनाब काफ़ी मुतहरक नज़र आए हैं अंकल जनाब खास कर चाहे खलते जनाब।
ये जनाब बहुत बड़े टिकटाकर भी हैं। तो हूँ अस जा रहे हैं जनाब वापस। हूँ अस जनाब खाडी ने फिल्म शिल्म बनाई है, चाचे शबीर ने फिल्म बनाई है जनाब। तो हूँ ढली दे बल्ले बल्ले फोन। हूँ अस जा रहे हैं वापस एमरल्स ग्राउंड पर। उत्थे जनाब पहले भी अस गए हैं, तो हूँ फिर वापस उत्थे ही जा रहे हैं। तो चेक करो कि किस तरह जनाब बारिश लगी है। लो जी जनाब बारिश हो गई मट्ठी हूँ। तो जनाब अस भी हूँ निकले हैं क्योंकि बारिश काफ़ी तेज़ हो गई थी। तो हूँ बारिश जनाब थोड़ी स्लो हो गई है। तो माशाल्लाह मौसम चेक करो हम मीरपुर नो तो किस तरह जनाब चार छड़ बने हुए। है सामने गड्डी से नज़र आई रही होती जनाब, ये जनाब सरकारी गड्डी है समझो, 30 रुपये सवारी जनाब। ये सामने मेट्रो शॉप है जनाब, जुत्तियाँ शुत्तियाँ नहीं है जी, बैग शैग वगैरह इतने लभने जनाब। ए तो कौन तरह के फिंगर चिप्स जनाब, ये चिप्सा की रेहड़ी इतना लगी है। उन्हें क्या जुली तो असं दसा जनाब बशारत बर्गर है जरा इतना जनाब। है रहमान बेकरी है जनाब, इस तो इलावा इतने अज अस जनाब पैदल मार्च करी रहे हैं शहर में जनाब। है सामने चरवानियाँ वगैरह जनाब, ये स्पोर्ट्स वाली दुकान है जनाब। यह सामने रपियाल होटल है। यह फुलों वाली दुकान है जनाब, फुल चेक करो माशाल्लाह। यह जनाब बशारत बर्गर है दुकान। उस्ताद जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, ठीक हो? यह देखो जी लाला बनाई रहे जनाब, बर्गर वगैरह अंडे तैयार हो रहे जनाब। सामने जनाब बर्गर भाई तैयार कर रहे। एक जनाब है प्लाजा मीरपुर के अंदर नवा बनया जनाब, है चेक करो। उस तो बाद बूटे रंगत चेक करो जनाब के कितना माशाल्लाह आज खूबसूरत नज़ारा जनाब। उन्हें क्या समझो कि जुली का दसा जनाब फुलों वाली दुकाना जरिया इतना जनाब वो चेक करा सो। ये टुकरियाँ वगैरह जी टुकरियाँ वगैरह बनाना जनाब शादी ब्याह वास्ते इस्तेमाल होंगे ने। ए भाई देखो जनाब फुलों की रेहड़ी ने लाई है माशाल्लाह। साज क्या हाल है, सेहत ठीक है? देखो फुल माशाल्लाह कितना खूबसूरत हार वगैरह इन्हें टंगे जनाब। एक भाई फुल शुल तैयार करी रहे, ये आर्टिफिशियल गुलदस्ते टंगे जनाब। है देखो जनाब ये फुल शुल बनाई दे जरा कचरा वगैरह हो है जनाब। इतना सब फुलों वाली दुकान इस वेले जनाब। एक किडको शॉप है बच्चों ने जनाब, इतों कपड़े वगैरह लभने जनाब। यह भी चौका रुपयाल ने कोल मौजूद है जनाब, नाल इसने अस्करी बैंक है। एक है भाई ने दुकान है जनाब माशाल्लाह फुल। अस्सलाम वालेकुम लाला, ठीक हो? है जनाब चेक करो कि फुल भाई ने कितने खूबसूरत तरीके ने गुलदस्ते तैयार किए। वाह जी वाह। इधर जनाब फ्रूटा रेहड़ी वगैरह लगी है जनाब। अम्ब चेक करो, इसकी आने चौंसा आम, ए चेक करो जनाब चौंसा माशाल्लाह कितना खूबसूरत है। उस तो अलावा जनाब आड़ू है, देखो कितना खूबसूरत। नाल जनाब लबहारा है, खुरमानी है, सेब है, केला है जनाब माशाल्लाह। देखो कितना खूबसूरत जनाब तरीके लगे ने। एक और रेहड़ी जनाब इसने नाल ही अगर लगी है, इन्होंने को जनाब लबहारा है, सेब जनाब ली खुरमानी है, केला है, अम्ब है जनाब। अम्ब चाचा चिट्टा चौंसा आ गया, सिंदरी खत्म हो गया, अभी सिंदरी खत्म हो गया जनाब, चिट्टा चौंसा जनाब आई गया। एक और रेहड़ी लगी हुई है क्या जनाब, इतना जिस तरह सो मतलब गुजरने जा सो बल्ले बल्ले अगर जनाब आज चीज़ सौ की लब सी जनाब। है देखो इतना भाई ना फ्रूट वगैरह लाया हुआ है, चिट्टा चौंसा जनाब, आड़ू, सेब, केला, उस तो बाद फरमानी वगैरह जनाब माशाल्लाह। तको हाँ बादशाह तो बाद जनाब
दरख्तां कितना खूबसूरत नज़ारा है। नाल भाई ने जनाब रेहड़ी वगैरह लगी है जनाब माशाल्लाह। हूँ अस जनाब अगर जुलदा से दसा अल नूर बेकरी है जनाब मिर्ज़ा अब्दुल क्यूम गवर्नमेंट पायलट हाई स्कूल नंबर 2 जनाब। ये जनाब स्कूल है इतने पायलट नंबर 2 वाला तको जनाब मिर्ज़ा अब्दुल क्यूम गवर्नमेंट पायलट हाई स्कूल नंबर 2 मीरपुर आज़ाद कश्मीर। हूँ अस पहुंचे है जी अल नूर बेकरी को जनाब फाजल चौक के अंदर बड़ी मशहूर बेकरी है अल नूर बेकरी। अल नूर जनाब स्वीट एंड बेकर जनाब अस इतना आई हैं जनाब तू समोसे वगैरह किनसा हूँ जनाब अस समोसे किन्ने तो आई अल नूर बेकरी पर जनाब। है चेक करो जनाब समोसे जनाब अस पहुंच गए हैं फाजल चौक जनाब। है तो गड्डियाँ शड़ियाँ खलती हैं जनाब। ये सारे बहुत ही प्यारे भाई जनाब उन्होंने शोरूम है इतना मक्का मोटर्स उन्होंने को जनाब अस आई गए हैं।